हेलो दोस्तों, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल शरीफ मेडिसिन्स। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि किसी को सर्दी, खांसी, बुखार हो तो उसे कैसे ठीक किया जा सकता है। दोस्तों, ये एक प्रॉब्लम एक इंसान को दिखने लगे तो उसे ठीक करने के लिए 1 से 4 मेडिसिन्स की ज़रूरत पड़ती है, जिनमें से पहली मेडिसिन्स है साल्विन कोल्ड AF टैबलेट, और दूसरी है नोमाक्स CV625 टैबलेट, और तीसरी है पीरॉक्स DT टैबलेट, और चौथी है कफ के लिए सिरप जिसका नाम है ZX सिरप। दोस्तों, नोमाक्स CV625 टैबलेट को सुबह और शाम लेना है खाना खाने के बाद, और दूसरी टैबलेट है साल्विन कोल्ड AF टैबलेट। दोस्तों, इसे भी खाना खाने के बाद सुबह और शाम लेना है। और तीसरी टैबलेट पीरॉक्स DT, इसको भी सुबह और शाम खाना खाने के बाद ले। और चौथी है सिरप, कफ सिरप जिसका नाम है ZX सिरप। दोस्तों, इसको अगर खांसी ज़्यादा मकदार में हो तो 3 टाइम 10 ml लेना है। जिस बच्चे की एज 18 साल से है, 18 साल प्लस है, वही इसको यूज़ करें, और जिससे इनकी एज नीचे है वो यूज़ ना करें। दोस्तों, डेली वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब करें मेरा यूट्यूब चैनल शरीफ मेडिसिन्स। चलिए, शुक्रिया। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।